Hey all you awesome and blossomy people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. Well, I'm vlogging today's day because today is a very special day. It's Karwa Chauth. So happy Karwa Chauth to all the beautiful ladies. And I just thought that I should vlog this day because this is my third Karwa Chauth and पिछले दो सालों से मैं सोच रही हूँ कि मैं vlog करूँगी but unfortunately मैं नहीं कर पाती थी तो मैंने this time I thought I make it a point that this time I will vlog Karwa Chauth day so that's what I'm doing here and yeah you can see that I'm ready to go to the college yes I'm going to the college today we'll be having the half day so yes aur maine aaj mehndi bhi lagayi hai ye maine khud lagayi hai so ek jo fayda hai is job ka wo ye hai ki aap Karwa Chauth ke din mehndi laga sakte hain otherwise when you are a crew when you fly you can't so ha wo cheez hai and then aap sindoor bhi laga sakte hain jo ki maine lagaya hai jo ki as usual thoda sa phail gaya hai so never mind so yeah I got to go now I'm getting late and I'll just keep vlogging and I'll show you what I do throughout the day and yeah. So I'll quickly show you my outfit. This is a suit which I got from Chandigarh and yeah, I wanted to wear this suit on my birthday but I couldn't wear it then so I'm wearing it today. It's a new suit and I'm wearing these shoes with the suit and yeah, this is my complete look. Okay, gotta go now. Okay, ma'am, show me your mehndi. This is the mehndi made by Neeru. It's very beautiful. I admire it so much. And say Thank you. Say that like, share, and subscribe. Like, share, and subscribe. To Neeru Bajwa. Neeru. Alright. Ma'am, to my channel. To my channel. Your channel? To my channel. To your channel. Same channel. Oh. Which channel? Mera channel. Kaun sa? Nirupama Kukreti. Nirupama? Kukreti. Trudy. Trudy. Hey Bhagwan. Ye mita do main mehndi. Dusre haath mein lagegi aapke. Nirupama? Kukreti. Kukreti. Thank you. Thank you. Thank you. Subscribe, like and ting karke bell bajti. So I just got done with the first lecture. I have three lectures today, so आज नोट कोई इतना ज़्यादा नहीं है. बाकी सब तो ठीक है, पर मुझे बहुत प्यास लग रही है. I don't want to say this, but I am thirsty. ये तो मैं चिल्लाती हूँ ना, जोर से इतनी बात करती हूँ, इतनी जोर से बात करती हूँ, इतना चिल्लाती हूँ ना बच्चों को कि Hey guys, so I'm back from the college. मेरे बाल अपने ऊपर बांध लिए हैं बिकॉज बहुत गर्मी लग रही है दैट इज़ अ रीज़न वाई एंड आई एम वेरी टायर्ड एग्जॉस्टेड थर्स्टी मुझे बहुत प्यास लग रही है लाइक मुझे भूख नहीं लग रही मुझे बहुत प्यास लग रही है मेरा गला पूरा सूख चुका है एंड मैंने बहुत आज मतलब लेक्चर्स लिए हैं मैंने जिसमें यू हैव टू स्पीक सो बड़ी लो एनर्जी में आई वॉज टेकिंग द लेक्चर बट समहाउ आई मैनेज and students बेचारे वो भी were cooperative so हाँ and मैं लगा I'm used to it मतलब पहले भी मैं this is my third Karwa Chauth so पहले दो Karwa Chauth में भी I was a flight attendant so मेरी flights होती थी मैं दोनों बार में flight पे गई हूँ और first time पे तो मैंने 12 बजे खाना खाया रात को second time पे मैंने 10:30 बजे खाना खाया था जब मैं वापस आई थी so yeah I'm used to it and this time also I'm working so मैं गई ऑफिस एंड मैं वापस आई हूँ अभी लकीली उन्होंने दो घंटे पहले हमें जाने के लिए कह दिया मतलब शॉर्ट लीव पे जाने के लिए लेडीज़ को सबको कहा है बिकॉज मोस्टली जो प्रोफेसर्स होते हैं टीचर्स होते हैं लेडीज़ होती हैं काफ़ी एंड दे आर मैरिड मोस्ट ऑफ देम एंड वो फास्टिंग करते हैं सो दैट इज़ वाई दे कंसिडर दैट एंड दे वर रियली काइंड कि उन्होंने दे आस्क अस की थी कि आप मतलब दो घंटे पहले चले जाओ अबाउट द पूजा एंड द कथा आई विल डू इट अभी नहीं दो घंटे हैं अभी सो आई विल गो एंड स्लीप मुझे बहुत नींद आ रही है मुझे कभी मैं सो सकती हूँ सो मुझे नींद भी आ रही है थकान हो रही है आई थिंक बैटरी बहुत लो हो रखी है सो आई थिंक मैं थोड़ा सो लूँगी तो थोड़ा बैटरी चार्ज हो जाएगी मेरी एंड ऑल्सो अनदर थिंग जो कि मतलब
दोबारा हो रही है, तीसरी बार हो रही है, इज माय हस्बैंड इज नॉट हियर अगेन. मतलब जो पहले दो करवा चौथ है तब भी नहीं थे वो और अभी भी नहीं है. #lifeofafauzywife. सो या दैट्स हाउ इट इज. सो व्हेन यू पीपल आस्क मी ना कैसी है होती है लाइफ आपकी आफ्टर मैरिज, कैसी है, रहेंगे साथ तो पता चलेगा ना कैसी है. बट या नो कंप्लेंट्स, इट्स ओके. सो या अभी राइट नाउ आई विल जस्ट गो चेंज एंड स्लीप. Hey guys, so just got done with the katha and I'm just going to show you the outfit what I'm wearing. It's a plain sari, a simple sari. So that is what I'm wearing. And talking about my makeup, it's still the same. मैंने सिर्फ अपनी जो लिपस्टिक है उसे रिप्लेनिश किया है, अदरवाइज और कुछ नहीं किया है बिकॉज मैं बहुत आलसी हूँ. और बालों की बात की जाए तो एक सिंपल पोनी सी बना ली है मैंने. सो दैट इज़ वॉट द लुक इज़ ऑल अबाउट. सो या नाउ आई एम जस्ट गोइंग टू हैव अ कप ऑफ टी बिकॉज कुछ तो बॉडी के अंदर जाना ज़रूरी है अभी. एंड उसके बाद मैं क्या करूँगी, देन मैं उसके बाद चंदा मामा का वेट करूँगी कि ताकि वो जल्दी से आए, उनको देख के मैं पूजा करके अपना उपवास तोड़ूँ. So yeah, that's the plan of action for now. Hi guys, welcome to my kitchen. So I just got to know कि हमारे यहाँ पे उपवास खोलते हैं कालीदास से. मतलब मैं बहुत देर से ना उपवास तोड़ना बोल रही हूँ. एंड मेरी पड़ोसन ने मुझे कहा उपवास तोड़ना नहीं होता, ये उपवास को खोलना बोलते हैं. तो मैंने कहा ठीक है, मैं गलत बोल रही हूँगी. सो हाँ, सो हमारे यहाँ कालीदास से उपवास खोलते हैं. So, मैंने सोचा टाइम बहुत है मेरे पास. चंदा मामा तो इतनी जल्दी तो आप भाई सेलिब्रिटी हैं बहुत बड़े ना आज के लिए, सो इतनी जल्दी तो आएंगे नहीं. एंड मुझे अपना टाइम पास भी करना है. सो आई थॉट कि लेट मी जस्ट मेक द काली दाल. ठीक है, बिकॉज मैं बहुत बड़ी वहमी होगी, मुझे कुछ चीज पता चलती है और फिर मुझे ना दिमाग में घूमती रहती है. सो आई थॉट कि वाई नॉट टू मेक द काली दाल. एंड या इट इज वेरी इजी. तीन चार से ज्यादा सीटियां लगती हैं. एंड नमक डालो, हल्दी डालो एंड ऑल ऑफ दैट, छौका मारो एंड दैट. सो आई विल बी डूइंग दैट. एंड फाइनली यू विल सी माय कुकिंग स्किल्स बिकॉज बेक द केक वाला जो वीडियो था उसकी वजह से काफ़ी मेरी जो खसाई हुई है. तो उस चीज़ को ना मैं बहुत हर्ट हुई उससे. सो दैट इज द रीजन आई विल बी मेकिंग द काली दाल टुडे. यू सी इट हैज वाटर इनसाइड. ओके, आई विल शो यू व्हाट आई एम डूइंग विद दिस. एंड या सो या यू कैन सी द काली दाल. मैंने सिर्फ एक कटोरी काली दाल लिया है. एंड नाउ आई एम पुटिंग द वाटर इन इट. सो नाउ आई विल पुट सॉल्ट इन इट स्वाद अनुसार. एंड नाउ आई विल पुट द टर्मरिक हल्दी इन इट. सो एज यू कैन सी मैंने कुकर को गैस पे चढ़ा दिया है. नाउ मैं ये अभी तेज आँच पे है तो जब एक सीटी आ जाएगी तो मैं आँच कम कर दूंगी और उसे धीरे धीरे पकने दूंगी. सो दैट्स व्हाट आई एम गोना डू. और अभी मैं अपनी पड़ोसन के पास जाती हूँ, थोड़ी गप्पे शप्पे मारती हूँ. एंड या ओके, दिस इज़ द जुगाड़ थाली लुक्स लाइक. नथिंग टू फैंसी. दिस इज़ द दाल वोड आई मेड. इससे मैं अपना व्रत तोड़ूंगी पानी. देन इससे अर्ध दी जाएगी. ये आटे वाला दिया, ये नॉर्मल दिया. एंड दिस इज़ माय आटे वाली छन्नी. यस, सो लेट्स गो. अब खड़े हो जाओ. अब क्या करना, अब चंदा मामा को देखना है. पहले चांद को देख, पहले चांद को देखो बेटा. देख लिया. हाँ, नाउ लुक एट योर हस्बैंड. दिखाई दिए हस्बैंड? हाँ. ओके, वेरी गुड, डन. हाँ, इसको फेंको पीछे. किसको? इसको. रुक जा, रुक जा. वो ऐसे करते हैं ना. नाउ यू कैन हैव वाटर. वो आज वो डायलॉग याद है जब भी मेट का पानी. हेलो, सो आई एम बैक. मैंने क्या खाया, मैंने लस्सी पी और मैंने दाल मखनी खाई और मैंने पनीर की कोई सब्जी थी, पनीर लबाबदार खाया और मैंने
और भी कुछ था, आई फॉरगॉट, चपाती खाई एंड ऑल ऑफ दैट आई हैड एंड आई एम फीलिंग रियली हैप्पी एंड मैंने खूब सारा पानी पिया बिकॉज जल ही जीवन है. और नाउ आई एम जस्ट गोइंग टू चेंज एंड स्लीप. इट वॉज अ लॉन्ग डे बट अच्छा था. हस्बैंड यहाँ पे होते तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता बट नेवर माइंड, इट्स नाइस. एंड या दैट्स ऑल फॉर दिस व्लॉग. आई होप यू लाइक इट. इफ़ यू डू यू नो व्हाट यू आर सपोज टू डू, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. सो मेक श्योर यू डू दैट एंड या आई विल सी यू ऑल इन माई नेक्स्ट व्लॉग. टिल देन टेक केयर.